हेलो बच्चों, मैं हूँ मैजिक बॉक्स, आपका दोस्त। हेलो। हाय हाय दोस्तों, कैसे हो आप? मोमो आ गई है आपके पास वापस। और आज मैं आपके लिए लाई हूँ एक मैजिक बॉक्स। देखते हैं आज उसमें से क्या निकलेगा। ओ मोमो, साइड पे हो, हम कैसे ओपन करेंगे? अच्छा, मैं हो जाती हूँ साइड पे, गुस्सा मत करो। अरे वाह, देखते हैं आज इसमें से कौन से सरप्राइज निकलेंगे। वाओ, ब्यूटीफुल accessories, I love it। ये क्या है? ओह, लिटिल पोनी, माय लिटिल पोनी। अरे वाह, ये पिंक कलर, पर्पल, स्काई ब्लू, गुलाबी, जामनी, कितनी खूबसूरत है ये। अरे वाह, शाइनिंग, ग्लिटरी, और इसके हैं लंबे लंबे बाल जो हम अपने बालों के साथ करेंगे अटैच। वाह, और ये है इसकी आसमानी कलर की माय लिटिल पोनी। ये है 2 स्टार स्पिन। ये मैं ईद पे पहनूंगी, ईद पे पहनूंगी। अच्छा, पहन लेना, आपकी ही है सारी। ये गोल्डन कलर और ये है वाइट कलर। और ये क्या है? वाओ, ये है एक हेयर बैंड, बहुत ही खूबसूरत। ये स्टार्स वाला हेयर बैंड है, गोल्डन कलर का। ये क्या है? ये है पोनियाँ, छोटी छोटी सी पोनी टेल्स, बहुत ही प्यारी। ब्लैक, येलो, पिंक, गोल्डन, स्काई ब्लू, लाइट पर्पल, यूनिकॉर्न, हार्ट, दिल। ये है एक, दो, तीन हेयर बैंड्स, किटी हेयर बैंड्स। वाओ, बहुत ही प्यारे हैं। अरे ये क्या है, इसमें से निकल आया है? वाओ, कटलरी सेट है ये खूबसूरत सा। इसको कहाँ से खोलते हैं? इसको हम ओपन करेंगे यहाँ से। ये लगी हुई है इसकी टेप। ये होगा बारबी के लिए कटलरी सेट है। हम इसको डॉल्स को गिफ्ट कर देंगे बिकॉज़ हमें तो इसकी ज़रूरत नहीं है। और ये खुल गया है, और ये कितना क्यूट है ये क्या है? वाव, छोटा सा फोक, कांटा,
इससे हम खाएंगे पास्ता, केक। और ये है स्पून, एक प्यारा सा छोटा सा चम्मच। ये है नाइफ, गोल्डन नाइफ। और ये है सिल्वर नाइफ। फोक 1 2 3, 1 2 3, तीन चम्मच हैं, 3 कांटे हैं और 3 छुरियाँ। और मुझे दोनों ही बहुत पसंद हैं। अच्छा, तो ये क्या है हमारे पास? ये है पिंस, बटरफ्लाई पिंस। एक और हेयर बैंड। अरे ये तो तितलियों वाला हेयर बैंड है, प्यारा सा, बहुत ही प्यारा है। गोल्डन कलर का, पिंक कलर्स। अच्छा, अरे ये क्या है? अच्छा, तो ये है एक चार्जिंग केबल, बहुत ही प्यारी पिंक कलर की है। ये आपके किसी काम की नहीं, ये तो मैं ही यूज़ करूँगी। वाओ, ये भी बारबी के लिए होगा, डॉल्स के लिए। बर्तनों का सेट है। इसमें हम एग फ्राई कर सकते हैं, खाना पकाएंगे, मज़े मज़े के खाने बारबी बनाएगी। इसमें राइस बनाएगी, बिरयानी बनाएगी और पास्ता बनाएगी, पास्ता। अरे वाह, कितने खूबसूरत पेन हैं, वाह ब्यूटीफुल। ये है चाय के लिए, इसमें टी बनेगी, चाय, वाह। और ये है फ्राइंग पैन, खूबसूरत सा, छोटा सा, क्यूट सा। इसमें हम फिश फ्राई करेंगे, यम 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 यम। और ये है एक पैन, पतीली है, इसमें क्या बनाएंगे? सबकी फेवरेट बिरयानी, ये। और ये है इनके छोटे छोटे ढक्कन कवर करने के लिए, 1 2 3। ये रहा आपका बर्तनों का सेट, तैयार है। इसको हम रखेंगे वापिस और आगे देखते हैं क्या निकलेगा। Another one। वाओ, ये कहाँ से खुलेगी? यहाँ से खुलेगा। ये कौन कौन से कलर्स हैं? उप्स, ये भी है एक माई लिटिल पोनी, पिंक कलर, गुलाबी कलर की। और ये है येलो, कितनी खूबसूरत है, ग्लिटरी ग्लिटरी, शाइनी शाइनी, टड़ा टड़ा। और ये है पर्पल वन, जामनी। हेलो, हाय मिस, कैसी हैं आप? ओके ओके, नाराज़ मत हो, वापस जाएं। तो ये है बटरफ्लाई पिंस, इनकी चुटिया बनी हुई है, पर्पल, पिंक, येलो, बहुत ही प्यारी हैं ये भी। ओपन करेंगे इसको भी हम। रियली इट्स वेरी नाइस, देखें। और ये है पिंक वन, लाइट पिंक, बहुत ही खूबसूरत है। इसको वापस लगा देते हैं। और ये देखें, येलो, पिंक, पर्पल, पीला, गुलाबी, जामुनी, इट्स ब्यूटीफुल।
और ये क्या है, द लास्ट वन हमारे पास है, ये क्या है, अच्छा तो ये भी है बारबी के लिए, बारबी की एसेसरीज उसके घर में, उसके घर की चीज़ों को मेंटेन रखने के लिए। लो जी, सफाई करेंगी बारबी इसके साथ। ब्रश है ये खूबसूरत सा, और ये देखें ये क्या है, ये गार्डनिंग के लिए यूज़ होगा सारा सामान। डॉल का जो है वो बारबी का गार्डन है, उसके लिए यूज़ कर सकेगी और अपने गार्डन को साफ रख सकेगी। ये रेड कलर का है, बहुत ही प्यारा सा, ये स्टील का है। बच्चों, आज आपने देखा एक मैजिक बॉक्स और उसमें से देखा कितनी सारी मज़े मज़े की चीज़ें निकली हैं। और अगर आप चाहते हैं कि आप मज़ीद ऐसी चीज़ें देखना चाहें तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, उर्दू फन किड्स। और फिर मिलेंगे हम दोबारा और एक बिग सरप्राइज़ लेकर। बाय बाय बच्चों। अगर मज़ीद वीडियो देखनी है तो फिर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वहाँ पे आपको सारी वीडियो मिलेंगी। बाय।